जब भी मौसम में बदलाव आता है, चेंज आता है, तो अक्सर व्यक्ति सर्दी, जुकाम और खांसी से परेशान रहता है। अगर आप भी सूखी खांसी से परेशान हैं तो 1 चम्मच प्याज का रस निकालें, 1 चम्मच अदरक का रस निकालें और 2 चम्मच शहद मिलाएं। अच्छी तरह से मिलाकर उसमें से 1 बड़ी चम्मच मुंह में रख लें और धीरे धीरे गले में ले जाएं। जब आप रोज़ाना ऐसा करेंगे तो आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक होने लगेगी और कफ भी पिघलने लगेगा। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा है तो हर 2 घंटे पर यह नुस्खा आजमाएं, और अगर आपकी खांसी नॉर्मल है तो हर 3 घंटे पर 1 चम्मच रस मुंह में डालें। और इसके लिए आप सुबह ही मटेरियल को तैयार करके रख सकते हैं।